पानी के अंदर मिली सबसे अजीब और चौंकाने वाली चीजें। नंबर 3, जब ये स्कूबा डाइवर पानी में डाइव मारने ही वाली थी तो इसे पानी में कुछ दिखता है तो ये ऊपर भाग आती है। दरअसल ये टाइगर शार्क इसका पानी में इंतजार कर रही थी जो कि इसे कच्चा ही चबा जाती। नंबर 2, जब कुछ लोग जंगल में घूमने गए होते हैं तो उन्हें ये बहुत ही बड़ा सांप देखने को मिलता है जो कि पानी में काफी आराम से बैठा होता है। कुछ लोग इसे टाइटेनोबोआ बता रहे थे। ये करीबन 30 फीट तक लंबा था। नंबर 1 को देखने से पहले दिल से वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। नंबर 1, जब कुछ स्क्वाड डाइवर्स जब पानी में अंडर वाटर स्विमिंग कर रहे थे तो उन्हें पानी में कुछ कंकाल मिले जो कि कुछ तो पिंजरे के अंदर बंद थे और कुछ कंकाल कुर्सी से बंधे हुए थे जिन्हें देखकर काफी लोग डर गए। लेकिन असल में ये कंकाल दूसरे स्क्वाड डाइवर्स ने प्रैंक करने के लिए पानी में रखे थे जो कि प्लास्टिक के थे जो बिल्कुल रियलिस्टिक लग रहे थे। क्या आपने कभी ये स्क्विड देखा है? कमेंट